ये बर्ड एक इंसान के जितना बड़ा है और इसकी आवाज किसी खतरनाक बंदूक के जैसी है। मजाक से हटके जब ये किसी इंसान से मिलता है तो उसको अपना पंख तोड़ के देता है गिफ्ट के रूप में। इसका नाम है शू बिल बर्ड, लेकिन लोग इसे स्टूपिड बर्ड बुलाते हैं क्योंकि ये कई घंटों तक एक ही जगह पर खड़ा रहता है। ये बर्ड कभी टाइम पर खाना नहीं खाता है। इसको खाना देने पर घंटों तक सोचता है कि खाऊं या नहीं खाऊं। साइंटिस्ट के हिसाब से ये बर्ड बहुत ज्यादा गलती करते हैं, इनसे अच्छा काम बहुत कम होता है। लेकिन इसकी बंदूक जैसी आवाज सुनने से पहले अगर आप कोई इसके जैसे सैड चिड़िया नहीं हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो एक इंसान है, दुखी चिड़िया नहीं। वेल, सुनने के बाद कमेंट्स में बताना इसकी आवाज बंदूक जैसी है या पटाखे जैसी।